आज गंगा मैया ने भी स्वीकार कर लिया है कि मैं अवश्य तुम्हें अपने गर्भ में धारण करूंगी। धीरे धीरे समय बीतता गया। महावीर शांतनु के रूप में जन्म ले लेते हैं। एक समय यही शांतनु महाराज जब जवान हो गए हैं तो शिकार खेलने के लिए वन में गए हैं। एक समय का जिक्र न बिल्कुल फिक्र भूप के मन में, और वो खेल न गए शिकार रे के निरयन पंचोवन में। हरे के निरजन वन में, सुनो है वन में, निरजन वन में, निरजन वन में वो खेल न गए शिकार रे के निरजन पंचोवन में। राजा शांतनु शिकार खेलते खेलते गंगा के किनारे निर्जन वन में पहुंच जाते हैं। और गंगा के किनारे बेहद झाड़ी है। क्या हुआ है? गंगा के तट बनी थी बेहद घनी, कई योजन में, कई योजन में, कई योजन के बीच में बेहद झाड़ी है। गंगा ने विचार किया वो ही महावीर शांतनु अवतार लेकर आए हैं और अब मुझे भी इनकी उम्र की लड़की बनकर इनका जीवन साथ देने के लिए पहुंचना चाहिए। तो गंगा भी मानवी चोला धारण करके उस निर्जन वन में प्रकट हो गई। राजा शांतनु के सामने आ गई। फिर क्या हुआ? गंगा के तट बनी थी बेहद घनी, कई योजन में, कई योजन में माँ सुंदर कन्या देख के मैं चल गई राजा मन में। माँ सुंदर कन्या देख के मैं चल गई राजा मन में। भैया आज जैसे ही उस गंगा को देखा है राजा ने, राजा मचल गए, प्रसन्न हो गए। देख करके बोले आखिर ये कौन है, कहां से आई है? सुंदर रूप है इसका। हरे कन्या लख मन हरसायो, हरे कन्या लख मन हरसायो, और मन फूलो नहीं समायो, और मन फूलो नहीं समायो। अरे फिर पास तोड़ के आयो, अरे फिर पास तोड़ के आयो, और मुख मीठो वचन सुनायो, और मुख मीठो वचन सुनायो। राजा आ गए हैं और कह रहे हैं राजा ऐसे कही रहो सुनी, आली मेरी सुनी, गुइया मेरी सुनी, प्यारी मेरी। कोई मनसी है या कौन जी? गंधर्विया अपसरा सुनी, आली मेरी सुनी, गुइया मेरी सुनी, प्यारी मेरी। या नागिन है कोई और जी? इच्छाधारी नागिन मानव का चोला धारण करके तो नहीं आ गई है। ये तेरी सुंदरता अजीब है जिसे देखकर मेरा मन पिघल गया। पत्नी मेरी तुम बनो सुनो, आली मेरी सुनो, गुइया मेरी सुनो, प्यारी मेरी। तुम काहे तू हुई गई मौन जी?
तुम, और मेरी इच्छा कह रही है कि इस निर्जन वन में आप अकेली हो, आप मेरी पत्नी बन जाओ। राजा शांतनु को नहीं था बिल्कुल भी मालूम कि यहां पर गंगा ही आज रही है घूम, आज रही है घूम, पता है सब कुछ गंगा को, और महाभिष से जो हुआ प्रेम का पूर्व दंगा को। कहीं यादव कविराय बात गंगा ने मानी, और हंसकर गंगा कहे सुनो मेरी भूपत वाणी। राजा, आप जो कह रहे हो कि तुम मेरी पत्नी बन जाओ, तो मैं आपको बताती हूं, सुनो। गंगा ऐसे कही रही सुनो, राजन मेरे सुनो, साजन मेरे सुनो, प्रीतम मेरे, तुम तिरवाचा भरे देव जी। महाराज, अगर मुझे अपनी पत्नी बनाना चाहते हो तो पहले तिरवाचा भरो। महाराज कहने लगे क्या? एक काम करूं मैं जो कछु सुनो, राजन मेरे सुनो, साजन मेरे सुनो, प्रीतम मेरे, बामे आप रोकना देव जी। तिरवाचा भर जाइए कि मैं जो करूंगी उसमें आप रोक टोक नहीं दोगे। और सुनो, बुरे नमो तू बोलियो सुनो, साजन मेरे सुनो, राजन मेरे सुनो, प्रीतम मेरे, और प्रेम करोगे भरपूर जी। बात नहीं ठुकराओगे सुनो, राजन मेरे सुनो, साजन मेरे सुनो, प्रीतम मेरे, उस दिन ही जाऊंगी रूठ जी। अरे बात सभी विचार के सुनो, भाता मेरे सुनो, दादा मेरे, गंगा ने लिए वचन भराई जी। आज राजा उसके रूप को देखकर प्रसन्न थे, इसलिए अरे काम आज है अति बुरी सुनो, भैया मेरे सुनो, भ्राता मेरे सुनो, दादा मेरे, कहा यादव सके बुझाई जी। महाराज गर्भ गंगा को रही गए है, और 9 महीना 9 दिन के बाद एक लड़का हुई गए है। रुपैया मांगे नदी मेरे छोरा की बधाई, रुपैया मांगे नदी मेरे मोरा की बधाई। छोरा की बधैया मेरे मोरा की बधैया, एक रुपैया मांगे नदी मेरे मोरा की बिड़े। आज राजा शांतनु की रानी गंगा से पहले बेटा ने जन्म लिया, लेकिन गंगा पहले ही तय कर चुकी थी कि मैं जो भी काम करूंगी उसमें आप रोक नहीं लगाओगे।
और जो पूर्व श्राप था, उस श्राप के कारण पहला बेटा गंगा ने गंगा की धार में बहा दिया। इसी तरह से दूसरा, तीसरा जो भी बेटा होता गया उसे बहाती जा रही है। राजा को दिन रात चिंता है कि मेरा वंश कैसे चलेगा। अरे छठ मैंने जन्म जब पायो, अरे छठ मैंने जन्म जब पायो, बेऊ गंगा में जाल बहायो। सातों बेटा भयो रे गंगा के, आज बेऊ गंगा में तो बहाए। तब तो महाराजा शांतनु को जियरा बहुत गोरे घबराए। विपत्ति अवरिया सब पे पड़ गई, मरबो ध्यान बिसर न जाए। विपत्ता पड़ गई है शांतनु पे, सातों बेटा गए बहाए। हिलकी बंद गई सतबादी की, चिंता ने जलो दबाए। कैसे वंश चलेगो मेरो, ये बेटन को रही बहाए। कैसे वंश चलेगा, ये बेटाओं को बारी बारी से बहाती चली जा रही है। आठवां बेटा जब पैदा हुआ, रात्रि के समय गंगा उसे बहाने के लिए गंगा के किनारे पहुंची है, और धार में जैसे ही बच्चे को बहाने वाली थी, उसी समय राजा ने कहा, ए रानी ऐसा मत करो। क्यों? कि मेरा वंश कैसे चलेगा, इसलिए मैं इस बच्चे को नहीं मारने दूंगा। गंगा कहने लगी, सुनो सैया, अगर आपकी ऐसी ही इच्छा है तो मैं आपको बताती हूं। जो आपको पता नहीं है, आपकी इच्छा है ना इस बच्चे को रखने की, सुनो। सुन के सैया के बचन रे के गंगा ऐसे बोली, जो किसी खबर है ना रे, जो किसी को खबर है ना रे, गांठ वो उसने खोली। महाराज तुम्हारी गई प्रतिज्ञा टूट, और क्यारो और हमारो राजा संग गयो छूट। तुम तिरवाचा गयो भूले हमें, तुम रोकन आए हो। राजा तिरवाचा गए भूले हमें, तुम रोकन आए हो। अरे रोकन आए हो महाराजा, रोकन आए हो। तुम तिरवाचा गए हो भूल मेरे सैया। महाराज, आपने तिरवाचा दिया था कि आप जो करोगे उसमें हम रोक नहीं लगाएंगे, लेकिन फिर भी आपने हमें रोक दिया है। आपकी इच्छा है इस बच्चे को रखने की, तो आप लीजिए, इसे रख लीजिए। और एक बात बता दूं, इसका नाम मेरे नाम के अनुसार रखना। इसका नाम भी रख देती हूं, मैं रुकूंगी नहीं, मैं तो जाऊंगी, मेरा वचन है। तब गंगा ने कही, सुनो मेरी शांतनु तपधारी,
संपन्न करन को बन गई मैं नारी। देव कार्य संपन्न करन को बन गई मैं नारी। अरे पुत्र ये तुमको देती हूँ, हाँ हाँ पुत्र ये तुमको देती हूँ, और करो इसे स्वीकार नाम गांगेयधर देती हूँ। अरे मुझे तुम गंगा जी मानो। महाराज आपको याद नहीं है, वो बात मैं आपको याद दिला दूं। ब्रह्मा के दरबार में मुझे और आपको श्राप लगा था, इसीलिए आप महाविष से शांतुल बने और मैं देव गंगा से मानवी गंगा बनकर के आई। अरे मुझे तुम ढंग से पहचानो, मैं नहीं तुम्हारी नार मोए तुम गंगा जी मानो। मैं नहीं तुम्हारी नार मोए तुम गंगा जी मानो। अरे खिलैयो अंगना मेरे ललना, ये लीजिए। अरे खिलैयो अंगना मेरे ललना, जिया ठुमक ठुमक के चले झुलैयो अलना और पलना। हाँ पुत्र ये तुमको देती हूँ, हाँ पुत्र ये तुमको देती हूँ, और करो इसे स्वीकार नाम गांगेयधर देती हूँ। तुम करो इसे स्वीकार नाम गांगेयधर देती। मैं इसका नाम गांगेय रख देती हूँ, आप इस बेटा को स्वीकार कीजिए। महाराज शांतनु गंगा के सामने हाथ जोड़कर खड़े हो गए और बोले, हे रानी, मुझे तो आपकी और बेटा की दोनों की ही आवश्यकता है, इसलिए बेटा के साथ आप भवन में चलो। गंगा कहने लगी, हे स्वामी, यदि आप कहते हो तो सुनो, कुछ समय के लिए इस बेटा को मैं अपने पास रखती हूं, उसके बाद आपका बेटा आपको लौटा दूंगी। बेटा को लेकर जाती हूं जहां पर पति तुम्हें बनाया था, और कामातुर होकर तुमने जहाँ तेरा वाचा भरवाया था। कामातुर होकर जहाँ तुमने हाथ तेरा वाचा भरवाया था। पालन पोषण कर बड़ा करूं, जब समझदार हो जाएगा बेटा ये तुमको दे दूंगी, ये पास तुम्हारे आएगा। ये बेटा तुमको दे दूंगी, ये पास तुम्हारे आएगा। कहकर बच्चे को लेकर गंगा जी
जी अंतर ध्यान हुई। ये कहकर बच्चे को लेकर गंगा जी अंतर ध्यान हुई। गत खाए गिरे भूपत धरनी, सांसें तो लेने लगे मुई। शोक समुद्र में डूब गए, ना सुंदर भवन सुहाते हैं। रानी के बिना और बेटा के बिना महाराज शांतनु को सुंदर भवन नहीं सुहा रहे। शोक समुद्र में डूब गए, ना सुंदर भवन सुहाते हैं। कर कर के याद उस रानी की नैनन से नीर बहाते हैं। कर के याद रानी की नैनन से नीर बहाते हैं।